कार को अच्छे से धोना है, तुम टेंशन मत लो। इंजन भी बहुत गंदा है, धो देता हूँ। देखो काम पूरा हो गया। मौसम कितना अच्छा है, घूमने चलते हैं। ये क्या, सामने में तो एक कार खड़ी है, उस पार कैसे जाएं? जगह कितना बचा है ये देख कर आता हूँ। रुको मैं जुगाड़ करता हूँ। अबे ये कौन सा कार है? उस पार चलते हैं।